फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेके आए हैं जीके के 20 इम्पोर्टेंट प्राचीन भारत से संबंधित क्वेश्चन जो कि आपके किसी भी एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण है। जैसे एसएससी, रेलवे, बैंक, डिफेंस, चाहे आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हों, ये आपको अति महत्वपूर्ण, ये किसी भी एग्ज़ाम में आए हुए क्वेश्चन हैं। तो आप हमारे इस चैनल पर नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो आइए शुरू करते हैं आज का 20 क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है, सिंध का नकलिस्तान बाघ हड़प्पा सभ्यता के किस पुरास्थल को कहा गया है? तो यह मोहनजोदड़ो को कहा गया है। हमारा आंसर है मोहनजोदड़ो। नेक्स्ट क्वेश्चन, हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार का था? तो जो हड़प्पा सभ्यता का संपूर्ण क्षेत्र का आकार त्रिभुजाकार था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए। हड़प्पा, ए, बी मोहनजोदड़ो, सी लोथल, डी कालीबंगा। हमको यह बताने है कि जो हड़प्पा सभ्यता के जो स्थल थे वो कौन सी नदी के किनारे स्थित थे? तो हड़प्पा रावी नदी के किनारे स्थित था, ए का फर्स्ट। मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के किनारे था, बी का सेकंड। लोथल भोगवा नदी के किनारे था, सी का थर्ड। डी कालीबंगा घंगर नदी के किनारे स्थित था। तो इस प्रकार हमारा आंसर फर्स्ट करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जोते गए खेत का साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो यह हमें प्राप्त हुआ है दोस्तों कालीबंगा से। नेक्स्ट क्वेश्चन, सैंधव सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से मिला है? तो यह हमें मिला है कालीबंगा। जो ईंटें प्राप्त हुई हैं हमें कालीबंगा से प्राप्त हुई हैं, जो कि राजस्थान में स्थित है। मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? तो मोहनजोदड़ो सिंध में स्थित है। पंजाब, गुजरात, राजस्थान यह अभी भारत में स्थित है। तो हमारा आंसर है सिंध। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु सभ्यता में वृहत स्नानागार पाया गया है। तो वृहत स्नानागार जो पाया गया है वह मोहनजोदड़ो में पाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु सभ्यता की मुद्रा में किस देवता के रामतुल्य चित्रांकन मिलता है? तो यह मिलता है आद्य शिव का। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा कालीन स्थल गुजरात में था? तो यह लोथल था। यहाँ डॉकयार्ड था जो कि हड़प्पा सभ्यता के लिए बहुत ही प्रसिद्ध है। डॉकयार्ड यहाँ बंदरगाह। तो हमारा आंसर है लोथल। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोहनजोदड़ो को किस एक अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो मोहनजोदड़ो को हम मृतकों का टीला से भी जानते हैं। तो हमारा आंसर है माउंट ऑफ डेड, मृतकों का टीला। नेक्स्ट क्वेश्चन, हड़प्पा सभ्यता का प्रचलित नाम है? तो हड़प्पा सभ्यता सिंधु घाटी की सभ्यता के नाम से भी जानी जाती है। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, सैंधव स्थलों के उत्खनन से प्राप्त मोहरों पर निम्नलिखित में से किस पशु का सर्वाधिक उत्कीर्ण हुआ है? तो यह प्राप्त हुआ है हमें बैल का। सर्वाधिक जो चिन्ह प्राप्त हुए हमें बैल के प्राप्त हुए हैं। तो हमारा आंसर है बैल। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है? तो सिंधु घाटी सभ्यता जो जानी जाती है अपने नगर नियोजन के लिए जानी जाती है। तो हमारा आंसर है अब नगर नियोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? तो हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल। तो मोहनजोदड़ो भारत में नहीं है, ना ही हड़प्पा है। जो लोथल है वो भारत में स्थित है, वह गुजरात में स्थित है, जो कि भोगवा नदी के किनारे स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर कौन सा था? तो भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर हड़प्पा था। तो हमारा आंसर है हड़प्पा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य मिलते हैं? तो जो चांदी हमें प्राप्त हुई है वो हड़प्पा सभ्यता से प्राप्त हुई है। चांदी के जो प्राचीनतम हमें साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। तो हमारा आंसर है ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में कौन सा कथन असत्य है? हमें वह इसमें चुनना है जो कि सिंधु घाटी की सभ्यता के विषय में हमें सही जानकारी नहीं देता है। तो फर्स्ट है हमारा, नगरों में नालियों की सुदृढ़ व्यवस्था थी, व्यापार और वाणिज्य उन्नत दशा में था, माता देवी की उपासना की जाती थी, लोग लोहे से परिचित थे। तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग जो थे लोहे से परिचित नहीं थे। जो लोहा की खोज हुई है हमें वो वैदिक सभ्यता से प्राप्त होती है। तो हमारा आंसर है डी।
नेक्स्ट, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए। सिंधु सभ्यता की उत्तरी सीमा, सिंधु सभ्यता की दक्षिणी सीमा, सिंधु सभ्यता की पूर्वी सीमा, सिंधु सभ्यता की पश्चिमी सीमा। तो मैं ये बताना है कि सिंधु घाटी की जो उत्तरी सीमा स्थित कहाँ थी, तो यह थी मांडा, जम्मू कश्मीर, जो कि चिनाब नदी के किनारे से स्थित है। नेक्स्ट, दक्षिणी सीमा जो कि महाराष्ट्र में दैमाबाद तक थी, और पूर्वी सीमा जो बनाती थी वह थी आलमगीरपुर, उत्तर प्रदेश, जो कि मेरठ में स्थित है। सिंधु घाटी सभ्यता का जो पश्चिमी स्थल था वो था सुतकांगड़ेर, बलूचिस्तान, जो कि पाकिस्तान में स्थित है। तो हमारा आंसर इस प्रकार फर्स्ट करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, मांडा किस नदी के किनारे स्थित है? मांडा अभी आपको बताया था, जो मांडा है वो चेनाब नदी के किनारे स्थित है, जो कि जम्मू कश्मीर में स्थित है, जो कि हड़प्पा सभ्यता की हड़प्पा सभ्यता की पश्चिमी स्थिति थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हड़प्पा कालीन स्थित रोपड़, पंजाब किस नदी के किनारे स्थित है? तो रोपड़ था सतलज नदी के किनारे। तो आज के हमारे यही क्वेश्चन थे। थैंक्स फॉर watching my video and wait for my next video.